जगमोहन सिंह पट्टी एडवोकेट यूट्यूब चैनल अज तुहाडे नाल सैक्टर 26 हरी मंदिर दे मंदिर तो गल शुरू करन लग्या है। ये वो मंदिर है जेड़ा सेक्रेट हार्ट सैक्टर 26 चंडीगढ़ दे विच ते उहदे सामने जेड़ा हैगा गुरु गोबिंद सिंह कॉलेज। और ये रोड जेड़ी है ये रोड्स इन्नियां वीरान हो चुकी हैं क्योंकि समर वकेशन सीगा, बच्चे जेड़े ने समर वकेशन एंजॉय कर रहे सी, प्रोफेसर टीचर अध्यापक सारे कर रहे सन। आ जड़ियां छां छां कर दियां गड्डियां जा रही हैं इन्हां नूं फिर ये आज़ादी जेड़ी है होर 5-7 दिनों तक इन्हां दी खुस जानी है। ये जदों आज़ादी खुस गई इन्हां दी ते फिर ये इदां बड़बड़ करदे इन्हां दे मोटरसाइकिल जां स्कूटर जेड़े आ जां कारां जेड़ियां चैं चैं करदियां पैं पैं करदियां ये नहीं जा सकनगियां। और जदों ये नहीं जा सकनगियां ते तुहानूं ये भी दस दिआं क्यों, क्योंकि स्कूल जेड़े ने शुरू हो जाने ने इहदे नाल गांधी इंस्टीट्यूट है जिथे पंजाब सरकार दे IAS ऑफिसर जेड़े ने पढ़ते ने ते अगे सेंट कबीर है ते एक होर भी छोटा जिहा स्कूल है जेड़ा छोटी साध संगत लई है। साध संगत वापस आ रही होएगी तैयारियां कर रही होएगी, कुछ आ गए होंगे कुछ आने की तैयारी च होंगे ते होर अगों रुझेवें जेड़े ने सोमवार तो शुरू हो जाने ने, हाईकोर्ट भी खुल जानी है ते जदों ये सारे अदारे खुल गए ते इस सड़क ते भी चहलकदमी ते पहलकदमी उस तरह ही हो जानी है जिदां दी तुसीं अज तो महीना डेढ़ पहलों देखी सीगी। और वन वे ट्रैफिक ते सब कुछ ते हुण ये जिहड़ी टू वे ट्रैफिक चल रही है ये एक अपना आलम जिहड़ा है ये खो देगी अगले हफ्ते तो या किवें किस तरह। ते अज इस इशू ते गल करदे आ समर वकेशन अटेंड करके आई साध संगत नानी दे घरों मोटी थाजी हो के आई साध संगत, छोटी साध संगत वड्डी साध संगत किवें ते किस तरह दे अंदाज चाहेगी भैन जी साढ़े नाल ने उन्हां दी विचार विमर्श जिहड़ी असीं लै लैंदे आ ते गल कर लैंदे आ इस गल दे उत्ते ही कि समर वकेशन तो बाद जिवें की होणगे। सति श्री अकाल भैन जी। सति श्री अकाल जी। जिहड़ी गल मैनूं अज दा वीडियो जदों असीं शुरू कीता ते असीं शुरू कीता हरी मंदिर तो जिहदे विच नाल लिखिआ होइआ मौन आश्रम। मौन आश्रम मतलब जिथे असीं चुप रहिणा। ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਵੀ ਜੇ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੁੱਪ ਰਹਿ ਜਾਈਏ ਨਾ ਤਾਂ ਕਈ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮਸਲੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਟਲ ਜਾਂਦੇ। ਯਾਨੀ ਜੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਦੂਸਰਾ ਬੰਦਾ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾਵੇ ਨਾ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 'ਚ ਲੜਾਈ ਟਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਲੜਾਈਆਂ ਟਲ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਸੋ ਪਹਿਲੀ ਚੀਜ਼ ਤਾਂ ਹੈ। ਦੂਸਰੀ ਚੀਜ਼, ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ ਛੁੱਟੀਆਂ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਵਿਚਾਰੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਨਾਨੀ ਦੇ ਘਰ ਤੋਂ ਵਾਪਸ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ ਨੇ ਅਤੇ ਮੰਮੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੋਮਵਰਕ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿ ਲਓ ਵਰਕਲੋਡ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਬੇਟਾ ਫਟਾਫਟ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਹੋਮਵਰਕ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰੋ। ਮਾਵਾਂ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਵਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗ ਗਈਆਂ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਨਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਵਰਕ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ। ਜੇ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਉਹ ਬੱਚੇ ਤਾਂ ਵਿਚਾਰੇ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੁੰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਸਿੱਧਾ ਜਿੱਦਾਂ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਡਰਾਇੰਗ ਜੇ ਅਸੀਂ ਕਹੀਏ ਨਾ ਵੀ ਪ੍ਰੋਪਰ ਕਲਰ ਭਰ ਦੇਣ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ, ਉਹ ਵੀ ਉਹ ਲਾਈਨਾਂ ਮਾਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਮੰਮੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਵਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਨਾਲ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗ ਗਈਆਂ ਨੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯੂਨੀਫਾਰਮ ਪ੍ਰੋਪਰ ਕਰਨੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਟਿਫਨ ਸੈਟਅਪ ਰੱਖਣੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੈਗ ਪ੍ਰੋਪਰ ਕਰਕੇ ਰੱਖਣਾ ਹੈਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਹੋਰ 2-3 ਦਿਨਾਂ ਤੱਕ ਸਕੂਲ ਖੁੱਲ੍ਹ ਜਾਣੇ। ਜਿੱਦਾਂ ਹੀ ਸਕੂਲ ਖੁੱਲ੍ਹਣਗੇ ਉਹ ਵਿਚਾਰੇ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾਨੀ ਦੇ ਘਰ 10-10 ਵਜੇ 11-11 ਵਜੇ ਸੌਂ ਕੇ ਉੱਠਦੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਮਾਵਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ 6-6:30 ਵਜੇ ਉਠਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਵੇਰੇ ਅਰਲੀ ਮਾਰਨਿੰਗ ਉੱਠਣਾ ਪੈਣਾ। 1 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਰੂਟੀਨ ਬਣ ਚੁੱਕਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜੀ ਉਹ ਬੜੇ ਮਜ਼ੇ ਨਾਲ ਉੱਠਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਅਤੇ ਉੱਠ ਕੇ ਬੜੇ ਮਜ਼ੇ ਨਾਲ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਬ੍ਰਸ਼ ਵਗੈਰਾ ਕੀਤਾ, ਫਿਰ ਨਾਸ਼ਤਾ ਕਰ ਲਿਆ, ਫਿਰ 12 ਵਜਾ ਦਿੱਤੇ, ਫਿਰ ਨਹਾ ਧੋ ਕੇ ਫਿਰ ਖਾਣਾ ਖਾ ਲਿਆ, ਖੇਡ ਲਏ, ਸੌਂ ਗਏ ਅਤੇ ਗੱਪਾਂ ਮਾਰ ਲਈਆਂ। ਇਹ ਇੱਕ ਰੂਟੀਨ ਸੀਗਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਬੁਰੀ ਤਰੀਕੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਿ ਲਓ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਮਾਵਾਂ 'ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਵਰਕਲੋਡ ਵਧਿਆ ਉੱਥੇ ਉੱਥੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਪਹਿਲੇ ਹੋਮਵਰਕ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਵਰਕ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਬਸਤੇ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਸਤੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਬੈਗ ਲੈ ਕੇ ਟਿਫਨ ਵਾਟਰ ਬੋਟਲਸ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ। ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਕੂਲ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਕਿ ਸੋਚਣਾ ਵੀ ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਆ ਗਏ ਉਹ ਆ ਜਾਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ, ਜਿੰਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਲੇਬਸ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਟਾਫਟ ਦੁੜਾਉਣਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿ ਜੀ ਜੋ ਸਿਲੇਬਸ ਬਚ ਗਿਆ ਹੋਇਆ
वह असी कंप्लीट कर दी है। क्यों? क्योंकि सितंबर के एग्जाम आने हैं, उस तो पहले असी एक बार रिविजन भी करा लिया। देखा जाए जुलाई अगस्त, अगस्त में बहुत सारिया छुट्टियां आ जाए ने, 15 अगस्त की छुट्टी आ जाती है, रखड़ी की छुट्टी आ जाती है, संडे आ जाते हैं, सैटरडे आ जाते हैं। सो टीचर को भी जोड़ा होंगे टाइम बहुत घट हों, वो भी की करते हैं, सारा बर्डन बच्चों के तो उन्होंने पेरेंट्स के उत्ते आ जाता है। जी टीचर ने उपरों एक जिस तरह कह लो काम करवा के भेज दिता, उन्हें रिविजन के नाम के उत्ते उन्हें एक बार उस चीज़ को रिवाइज जरूर करा देना, पर कई बच्चे एक बार की रिवाइज तो बाद नहीं कर पाते, या जोड़े छोटे बच्चे है जो उन्होंने वर्ड बिल्डिंग चलती पी है तो वह एक बारी च लिखाण उस अखर प्रॉपर नहीं बना पाते। तो हूँ की है कि टाइम की शॉर्टेज है, सो वर्कलोड बच्चों के उत्ते जिन्या उन्होंने मौजा की ना नानी के समर कैंप के हूँ वो सारिया मौजा उन्होंने खत्म हो जानिया ने, तो उन्होंने जिदा कह लो भी हूँ वर्क कैंप शुरू हो जाना है जिथे उन्होंने दिन रात अपना स्टडी वाल देना है, क्योंकि सितंबर के एग्जाम आ जाने। तो साड़ी मावां की एक दौड़ लग जानी हैगी है कि जी मेरा बच्चा जोड़ा हैगा वो 90% तो अबव जाए, फर्स्ट सैकेंड थर्ड आवे। 90% वाली सोच भी बहुत घट मावां की होंगी, ज़्यादातर की सोच यह होंगी है कि साडा बच्चा फस्ट आना चाहिए, साडा बच्चा फस्ट आना चाहिए। उस चक्कर दे विच जिहड़ा बच्चे जिन्हां ने एक महीना मौजां कीतियां ने, इंजॉय किया नानी के घर नूं, रिश्तियां नूं इंजॉय किया, खेडे कुदे ने, वो बच्चों के उत्ते हुण काम का लोड पै जाना है। तो फिर आप कहने कि बच्चों के कद छोटे रह गए, सो प्लीज़ बच्चे छुट्टियां मना के आए ने, पहली गल तो स्कूलों भी चाहिए कि थोड़ा थोड़ा सिलेबस घटा, एक दूजे तो ज़्यादा वधिया बनने के चक्कर दे विच कोई भी ये नहीं सोचता पाया कि जी ये बेचारे छोटे छोटे बच्चे ने, इन्हां नूं भी मौजा मानन दा खेडन कुदन दा टाइम मिलना चाहिए। सो एक तो स्कूलों लिए मेरा हैगा सजेशन कह लो, रिक्वेस्ट कह लो कि जी थोड़े थोड़े सिलेबस उन्हां नूं घट रखने चाहिए। दूसरी चीज़ कि जी मावां नूं भी इस चीज़ को सोचना चाहिए हैगा कि 90% लवे बच्चा या 50% लवे, जाना उन्हें नैक्सट क्लास के तो उस क्लास में जाके पहले परसेंटेज की कोई वैल्यू नहीं रह जाती। असी एक दूजे को दिखाने के चक्कर के अपने बच्चों का बचपन ना खत्म कर जी। एक विकास हो रहा देश का, बड़ा जबरदस्त विकास हो रहा कि देश के 8,000 करोड़पति और इस देश को छड्डन लई अलविदा कहने लई मजबूर हो गए ने, ते जिहड़ी छोटी साध संगत है इन्हां दे भी कई जिहड़े माँ प्यो ने करोड़पति होणगे और विदेश की जाण की तैयारी कर रहे होणगे जां कुछ कर रहे होणगे, इहदे बारे की कहोगे? देखो विदेशों दे विच की हैगा, विदेशों की लाइफ कोई ईजी नहीं होंगी, बट एव है कि आफ्टर 50 या आफ्टर 60 की एज दे विच जिथे उन्होंने रिटायरमेंट एज स्टार्ट होंगी हैगी है, तो बहुत सारिया फैसिलिटीज़ देंगे ने, मैडिकल देंगे ने, जो तुम इंश्योरेंस करवाते हो तो तुम्हें इंश्योरेंस क्लेम्स वगैरह भी अच्छे मिलते हैं, केयर ज़्यादा होंगी है, साफ सुथरा वातावरण है, किसी किस्म के कोई टैक्सा नहीं मारने, जिदा कि हूँ आप देखा है कि ऑलरेडी मेरी हूँ थोड़ी देर पहले किसी नाल गल हो रही थी, वो जोड़े है स्कूटर इंडस्ट्री के काम करते हैं, तो उन्होंने दसिया कि जी पहले जी स्कूटर की किक वगैरह होंगी सी उत्ते वैट लगता सी 14%, तो फिर GST लगनी शुरू होगी जी कि होगी 28%, जिदे विच ए हो गया कि जी 100 रुपए की चीज़ सी 128 रुपए की होगी। उदे विच ए वे कि हर बंदा कहिंदा जी मेरे तो इन्ना बिल तुसी पक्का लो, क्योंकि मैनू अगे पक्के बिल करने पैंदे ने, जे 50% भी पक्के बिल ले जांदे ने तो उहदे विच जिहड़ा हैगा 50% की मार जिहड़ी हैगी उस काम के उत्ते पै रही। जिहड़ा बंदा 100 रुपए की चीज़ खरीददा सी 128 रुपए की होगी, तो फिर फैक्ट्री तो अगे जिहड़ा सीगा डिस्ट्रीब्यूटर तो अगे शॉपकीपर तो अगे कस्टमर तक पहुँचते वो चीज़ जी 100 रुपए वाली सी हूँ 150-200 रुपए की होगी। यानी साढ़े उत्ते जी है महंगाई की मार इन्नी ज़्यादा वध रही है, तो फिर जो इन्ना सब कुछ होंदा है तो फिर लोगों ने तो बाहर भजना ही है, क्योंकि बाहर फैसिलिटीज़ मिलती ने, असी अगर काम करते हैं सानू साड़ी मेहनत के पैसे के नाल नाल एक अच्छा वातावरण अच्छी खुराक मिलती है, तो सानू बुढ़ापे की सिक्योरिटी मिलती है जी।
4 लाख करोड़ रुपया इंडियन शेयर मार्केट चों फॉरन इन्वेस्टर्स ने कढ लिया, एक इहो जिहा विकास होया देश दा। देखो पहले ही रुपये की कीमत बहुत ज़्यादा गिरी हुई है क्योंकि साढ़े मोदी जी दियाँ एवो जी पॉलिसीज सीगियाँ कि जी उन्होंने हमेशा फॉरनर्स नू जेड़ा हैगा टैक्स रिबेट्स दित्तियां ने, उन्होंने कंपनियां नू इंडिया विच आ के इंडियन बिजनेस नू ठप्प करन दे मौके दित्ते ने, जिदे करके जेड़ा हैगा ये चीज़ा हुई। तो अज जे इन्ना बंदा बाहर जा रहा है तो नैचुरली अपना पैसा जेड़ा उन्होंने अपना मार्केट के लगाया होया उन्हों भी वह समेट के अपने नाल लैके जाएंगे। सो बहुत वड्डा लॉस है इंडिया वास्ते। 60,000 दा सेंसेक्स जेड़ा सीगा शेयर मार्केट का वह इस वेले 52,000 ते आ गया। ये एक प्लैंड एक्टिविटी सी या अनप्लैंड एक्टिविटी सी? देखा जाए तो ये प्लैंड एक्टिविटीज ही आप कह सकते हैं क्यों, क्योंकि जदों साड़ियाँ पॉलिसीज गलत होनगियाँ, साढ़े देश दियाँ पॉलिसीज गलत होनगियाँ, टैक्सिस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे हर चीज़ के उत्ते, जे आप सोचिए ना कि हर चीज़ की मार नूं आम जनता सहिंदी रहेगी तो कभी ना कभी तो वह विद्रोह करेगी। जे आप कीड़ी नूं भी जरूरत तो ज़्यादा दबदे ना तो वह भी डंग मारती है चाहे सामने हाथी क्यों ना खड़ा हो। सो ये चीज़ जी है जी मोदी जी पॉलिसीज है ने उस चीज़ की मार असी सारे सह रहे हैं। नोटबंदी असी अपने बहुत सारे नोटा रद्दी कर दिता, जो 500 रुपये का नोट सीगा तो उन्होंने असी जीरो दे विच जीरो वैल्यू कर दी, उन्होंने रद्दी च 1 रुपये का भी विकन योगा नहीं छड़िया। उस तो बाद कोरोना दे विच इन्ना ज़्यादा बिजनेस लॉसिज होए, गौरमेंट ने टैक्स लैन लगे, हमेशा साढ़े तो टैक्स ले, पर जे देखा जाए कैनेडा दे विच जिहड़े स्टूडेंट्स वगैरह सी उन्होंने भी $2,000 उन्होंने मिलते होंगे सके, पर साढ़े देश दे विच असी गल्लां ही सुनिया कि जी हर एक दे अकाउंट दे विच 15-15 लाख रुपया आएगा, मेरे नहीं ख्याल किसी दे अकाउंट च 15,000 ही आए। तो ये सारिया पॉलिसीज जड़ियाँ है सानू सारियां नू नैचुरली डाउन करनी, सनसेक्स आपे डाउन जाना, रुपये की कीमत डेली घटती ही जाएगी। इस वेले डॉलर 81 रुपये तो उत्ते हो गया, और ये बारे कुछ कहोगे? देखो 55-60 रुपये होंदा सी डॉलर, पर मोदी जी के आन तो बाद अज आप इन्नी तरक्की कर ली है, या कह लो अमेरिका ने बाहरलिया कंट्रीज ने इन्नी तरक्की कर ली हैगी है कि वह 81 रुपये पहुँच गया हैगा। उहदे विच की है कि साडा रुपया डाउन जा रहा, असी 81 रुपये दिने तो 1 रुपया उन्हों का खरीदते हैं, असी किधरों सियाने है। कोई जमाना सी अंग्रेज सरकार वेले का चांदी का 1 रुपया जड़ा सी तुहाडे लई $11 अर्न करता सी, $11 मिलते सी तुहानूं, ये उस चांदी के रुपए की ताकत सी। अज भी तुसी उस रुपए नूं वेच लो, 1 रुपए नूं चांदी दे नूं जिहड़ा अंग्रेजां दा चलाया सी, वह तुहाडे लई अज भी $12-13 जिहड़े हैं वह पैदा कर दिंदा चांदी दे रेट दे मुताबक। इहदे बारे कुछ कहोगे? देखो जदों असी बाहर साडा पैसा साडा इंडियन पैसा जदों असी बाहरलियां कंपनियां दे थ्रू बाहर भेज दिंदे हैगेआं ते नैचुरली साडे कोल शॉर्टेज आनी है। इस तरह जे आप देखा जाए गोल्ड है चांदी हैगी है, जदों साडियां चीज़ां जिहड़ियां साडियां सस्तियां चीज़ां नूं बाहरले लोग खरीद खरीद के लै गए, यानी जे उह उधरों आउंदे हैगे ने ते उहनां दा 1 रुपया खर्च हुंदा, पर इत्थों साडी 81 रुपये की चीज़ वह चक लैंदे हैगे। ठीक है, बहुत सारिया चीज़ा साडा गोल्ड साडा सिल्वर साढ़े को एक टाइम सीगा गोल्ड दे सिल्वर दे बर्तन होया करते, असी चांदी दे वर्क खाते होंगे सी, अज असी आर्टिफिशियल वर्क खाते पे हैं क्यों, क्योंकि असी पे ही नहीं कर देते। एक चांदी दे वर्क बनन च 17 दिन लगते हैं क्योंकि उन्हें हौली हौली महीन कुटिया जाता है, तो कुट कुट के फिर वो वर्क जिहड़ा हुंदा ब्रीक वर्क बनता है, तो उहदे नाल सानू ताकत भी मिलती होंगी सी, असी बीमारियों तो भी दूर रहते। पर होया कि हैगा कि जी रुपये की कीमत इन्नी ज़्यादा गिर गई है और डॉलर की कीमत इन्नी ज़्यादा वध गई हैगी है सरकार दियां गंदियां नीतियां ते पॉलिसियां करके, जिहदा खमियाजा हले तो नहीं पर आने वाले टाइम च असी बुरी बुरी तरीके भुगतांगे। एक चीज़ होर जी, वर्क की तुसीं गल कीती है चांदी दे वर्क की, जिहड़े मेरे तुहाडे वर्गे लोग जिन्हां ने इस वर्क का स्वाद मानिया उन्होंने तो यदा पता है इस वर्क की की गल हुई है, जी छोटी सात संगत नानी के घरों ये वर्क इंजॉय करके आई है उन्होंने भी नवे अर्थ पता लग गए हैं,
अदरवाइज़ बहुत ही जी सात संगत जी वी हो जा रही है, देश का फ्यूचर है उन्होंने वर्क वर्क का मतलब तो मैं जो इशारा कर रहा हाँ बारे तो दस दौ जी उन्होंने इस चीज़ का पता ही नहीं है। सानू याद है असी छोटे होंगे सके छोटे इन द सेंस के जी 18-20 साल की उम्र तक जब तक असं अपने मम्मी पापा के कंट्रोल च रहे हैं तो सानू सवेरे सवेरे एक आमले के उत्ते मम्मा चांदी का वर्क लगा के दिंदे होंगे। उन्होंने कोल बहुत सारे चांदी के वर्क सके, सानू सवेरे सवेरे एक आमला खाने मिलता होंगे सी चांदी का वर्क लगा के। कभी सानू यह नहीं समझ आता होंगे सी भी यह चिट्टा चिट्टा जिहा मम्मी उत्ते क्यों ला दिंदे कागज़ जिहा, यह स्वाद नहीं होंगे। पर वह कहें होंगे सी बेटा ये बड़ी ताकत होंगी इहनू खाया करो। आमले का खाधा तो सियाने का क्या होया बाद पता लगता है, सो असी चुप चाप खा लेंगे सी। पर जे असी अज के बच्चों देखिए तो ना तो बच्चों ये पता भी आमले का मुरब्बा की होंगे तो ना उन्होंने किसी वर्क का पता है कि वर्क की चीज़ होंगे ने, वो सिर्फ मिठाइया के उत्ते आर्टिफिशियल वर्क जरूर देखते हैं तो उ खाते। गाजर के उत्ते भी ये वर्क लगता सी, गाजर के मुरब्बे से भी, सेब के मुरब्बे से भी ये वर्क लगता सी, जिन्ने मुरब्बे होंगे सी उन्हों उत्ते वर्क लगते सी। अज जी पंजाब की जी वसों है उसका कद 6 फुट तो थले क्यों गिर गया, पानी का पद्धर क्यों थले गिर गया, ये कहोजा विकास होया ये बारे कोई दो शब्द। देखो पानी का तो क्या जी कुछ तो असी नजायज खर्चा करते पे हाँ, क्या जी पानी में असी डोली जा रहे, दूसरी चीज़ कच्ची जमीन बिल्कुल खत्म कर दी गई है, असी पेड़ों वढ़ वढ़ के बूटे खत्म कर दिते, पेड़ खत्म कर दिते है, दरख्त खत्म हो जाएंगे तो बरसात किदा होएगी, तो जे बरसात नहीं होएगी तो धरती दे विचों असी पानी कढ़ कढ़ के पी जावांगे तो फिर उस चीज़ का बड़ा बुरा असर तो साढ़े उत्ते असी देख ही रहे हैं। दूसरी चीज़ इत्थे एक चीज़ मैं होर मैनशन करना चाहनी हाँ, लुधियाने दे विच बहुत सारी रंगाई की इंडस्ट्री हैगी, यानी रंगन दियाँ फैक्ट्रियाँ है, पिछे जे एक आम जहा ट्रेंड चला दिता गया सीगा कि जी ये वेस्टेज जी उन्हां दी पानी वेस्ट हुंदा है रंग वाला पानी, उन्होंने की करना शुरू कर दिता सीगा कि जी बोर करके जमीन दे विच 60-70 फुट का बोर किया तो उहदे विचों पानी शुरू कर दिता पाना, उहदा नतीजा असी उदों ते नहीं भुगतिया पर इन्ने साल बाद अज सानूं उस चीज़ का नतीजा भुगतना पै रहा कि पानी गंदला हो चुका है, गंदा हो चुका है। ईवन चंडीगढ़ आप इस चीज़ को फेस कर रहे हैं कि कई बार गंदा पानी आता है तो ताइयों सानूं फिल्टर वगैरह ज़्यादा लवाण की लोड़ पई है, थले पानी दूषित हो गया, जिहड़े पानी दे जीव सीगे उन्हां दी बहुत सारयां दी मौत हो गई, बहुत सारे असी देखा होएगा कि जिथे पानी जांदा है दरियावां दे विच भी ये पानी मिक्स होया उत्थे जिहड़ियां सीगियां मछलियां बहुत सारियां मर गईयां। सो ये चीज़ जिहड़ी हैगी है सानू पानी नू बचाना चाहिदा हैगा क्योंकि यही जिंदगी है। मैं पिछे अपने एक वीडियो दे विच भी तुहानू इस चीज़ लई मैनशन कीता सीगा कि जे तुसी कूलर वगैरह चलांदे हो तो उहदा पानी बचाओ, तो जे तुसी फिल्टर चलांदे हो फिल्टर का पानी कूलर दे विच पाओ, बूटियां नू दो, जिहड़े असी कपड़े धोने उहदा पानी सीधा नालियां दे विच पाउण दी बजाए उहनां नाल तुसी विहड़े धोआ सकदे हो, पोचे लगवा सकदे हैगे हो, ये चीज़ां कर सकते। दूसरी चीज़ हर इंसान नू चाहिए जिस तरह पहले जमाने हुंदा सी कोई बच्चा पैदा हुंदा सीगा तो एक दरखत लगा दिता जाता हुंदा सी, तो फिर यह चीज़ कही जाती हुंदी सी ऐ किकर तो मेरे बिंदर की उम्र इको जिंदी, पर अज असी कोई दरखत नहीं लगाते हैं। सो प्लीज़ सारे जने ग्रीनरी वधाओ, जमीन के उत्ते फर्श बनाने बंद करो, थोड़ी जी कुदरत की सेवा करो, कुदरत तुहानू बहुत कुछ देगी। छोटी सात संगत समर स्कूल तो की सीख के आई, मेरा ख्याल है कि इन्ना कोई नहीं सीख के आई होनी, उम्मीद करते हैं कि मावां नूं ते पिता नूं भी इन्हां गल्लां दा नहीं पता होएगा, लेकिन वो साथ सहयोग अगली समर वकेशन तक जरूर देंगे, चंगा हिंदुस्तान सिरजन की कोशिश करेंगे, मेरा इंडिया महान भावें 99 100 विचों 99 बेईमान ये गल जरूर कहेंगे, लेकिन असी इस विकास नूं जिहड़ा होया है पलटना, तो जे मोदी साहब मन की गल कर देंगे किसी वेले जाके जे उन्होंने फुरसत मिल गई जोड़ तोड़ करन तो, जिमें गोदी मीडिया दस रहा महाराष्ट्र विच उन्होंने पलटी मार दिती आ कर दिता वो कर दिता, जे इहो जिहियां पलटियां खानियां तो विदेशां नूं करोड़पतियां दियां उडारियां लग जाणियां। गल्लां इन्नियां कोई मेरी ये वीडियो नूं देश हित दे विच शेयर कर देना,
सबसक्राइब कर देना मेरे चैनल नूं, वध तों वध लाइक कर देना, यूट्यूब ते देखो उत्थे भी टिक कर देना, ते ए जिहड़ी वीडियो है हर हथ विच पहुँचा देना। अज ये तुहाडे हित विच पा दित्ती है, तुहाडे देश हित विच पा दित्ती है, तुहाडे फ्यूचर दे विच पा दित्ती है, और तुहाडी जिहड़ी सेहत याबी दी कामना करदा होया आज्ञा लैना। सत श्री अकाल। सत श्री अकाल जी।